लायन से अच्छा शिकार करता है टाइगर और टाइगर से भी अच्छा शिकार करता है लेपर्ड। हाइना की बात हम नहीं करेंगे क्योंकि ये चोरी करके खाता है। अगर हम इन तीनों को साइड में रखकर चीते की बात करें तो इसके जैसा लाजवाब शिकारी कोई दूसरा है ही नहीं। आप कह सकते हैं कि चीता ना हार मानने वाला शिकारी है जो केवल 3 सेकंड में अपनी रफ्तार को 0 से 130 किलोमीटर तक का ले जा सकता है। यही वजह है कि कोई भी जानवर इसके आगे निकल ही नहीं पाता। अब जरा ये क्लिप को देखिए जहाँ घास में छिपा ये शानदार शिकारी आगे बढ़ता है। इसकी नजर एक गैजल पर होती है। थोड़ा करीब पहुँचने के बाद चीता अपनी हाई स्पीड फॉर्मेट में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। गैजल चीते से बचने के लिए अपनी जान लगाकर भागती है, लेकिन उसकी रफ्तार को पिछाड़ने में इस शिकारी को मिनट भी नहीं लगता और ये एक ही झटके में गैजल को जमीन पर गिरा देता है। वैसे आपका फेवरेट शिकारी कौन है?